यहाँ से। और आप देख सकते हैं मुजफ्फर बेग साहब जो है यहाँ पे पहुँच चुके हैं। आज पीडीपी का हाथ थामा, क्यों पीडीपी का हाथ थामा वो पूछने की हम कोशिश करेंगे, क्योंकि पीडीपी का कहना था कि कश्मीर घाटी से हम किसी भी नेता को अपने साथ नहीं लेंगे जिन्होंने पार्टी छोड़ दी। मुजफ्फर साहब आज पीडीपी ज्वाइन किया, क्या कहना चाहोगे? मैंने पार्टी छोड़ी है? नहीं, आज पीडीपी आपने पार्टी नहीं छोड़ी थी, पार्टी नहीं छोड़ी थी, पार्टी नहीं छोड़ी। पार्टी हूँ, मैं हूँ पार्टी। पार्टी तो इसी ने बनाई। पीडीपी से किनारा कशी कुछ देर की क्या वजह था? किनारा कशी नहीं। क्या पार्लियामेंट लड़ना है नॉर्थ कश्मीर से? लगातार जो है हम बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं मगर बात नहीं कर रहे हैं। साइड कहा है कि हम आपको जो है तस्वीर वो हम आपको दिखाएंगे। हमारे साथ बिल्कुल बात करने के लिए कभी नहीं छोड़ा। सफीना जी क्या कहना चाहते शायद जो है इनको जो है पार्लियामेंट के लिए उतारेगी नॉर्थ कश्मीर से, और इसीलिए जो है आज फिर से पीडीपी का हाथ थामा। हमने सवाल पूछा था क्या मजबूरी हुई आज फिर से पीडीपी में आए, उसका जवाब नहीं दिया। अलबत्ता ये कहा कि मैं पीडीपी से भागा नहीं था, अलबत्ता किनारा कशी कुछ देर के लिए की थी। मगर फिलहाल जो हमारे सोर्सेज हैं, सोर्सेज के हवाले से पता चली है नॉर्थ कश्मीर से लोकसभा के टिकट के लिए जो है पीडीपी की टिकट लेंगे और मैदान में उतरेंगे। मजीद क्या अपडेट होगा वो भी आप तक पहुंचाएंगे। आप बने रहे हमारे साथ।